टी20 वर्ल्ड कप के साथ ये कि 2018 में अब 4 या 5 साल गुजर गए अपनी गेम का अंदाजा अंडर 19 से अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट का जो स्टेप अप है एक बल्लेबाज के लिए क्या है वाजिब बात ये आपको हमें तो लगता है तो फील्डर वहां पे तैनात है फाइनली का फील्डर इंटरेस्टेड था सिर्फ दिशा दिखाई इस गेम को एक और बाउंड्री चौथी बाउंड्री विराट कोहली के लिए और समय ये आशीर्वाद देने में बिल्कुल भी नहीं लगता विराट कोहली को अगर पैर पे वो गेंदबाजी आप करते रहेंगे पैर पे गेंद चौकी के साथ आशीर्वाद ये लगातार ये नजारे हमने सालों साल देखे एक और बार और आज आते ही विराट कोहली ने वो स्टेटमेंट दिया यही बात कर रहे थे प्री शो में जब बड़ा खिलाड़ी आउट हो जाता है एक मैच में जल्दी तो अगले मैच में वो सिर्फ रन बनाने के लिए नहीं आता वो कोशिश करता वो स्टेटमेंट दे 15 गेंदों में 22 रन को पहुंचते हुए विराट कोहली फील्डर का एक कदम आगे सीधा बल्ला प्रस्तुत किया शुभम गिल जिस प्रॉमिस के साथ आए थे इस फॉर्मेट में पूरी तरीके से खड़ा हो गए आईपीएल का एक्सपीरियंस टेस्ट क्रिकेट में भारतीय टीम के सेटअप के साथ श्रीलंका के खिलाफ टी20 अंतर्राष्ट्रीय में भी डेब्यू मिला लेकिन इस समय ये आंकड़े इनका कोई सानी नहीं 7 के आसपास की औसत फिर चांस मिला शुभम गिल भी जानते हैं इसको दोनों हाथों से स्वीकारना था और अपना एक इम्पैक्ट छोड़ना था मैं आंकड़े देख रहा हूँ मैं देख रहा हूँ कि जब से शुभमन गिल